وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وكذلك جعلناكم اور اسی طرح ہم نے بنایا تمہیں امتا وسطا سب سے بہتر امت بہترین امت اور اسی طرح ہم نے تمہیں بہترین امت بنایا. اسی طرح سے کیا مراد ہے؟ اسی طرح کا مطلب تو یہ ہے کہ پیچھے کوئی چیز ہے جس کا پیچھے اللہ نے ذکر فرمایا ہے, جس طرح اللہ نے وہ حکم دیا تو اسی طرح اللہ نے یہ حکم بھی دیا یا یہ حکم بھی نازل فرمایا. تو وکذلک اور اسی طرح سے پیچھے کون سا حکم مراد ہے؟ قبلے کا. گویا کہ مراد یہ ہوا کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے تمہیں بہترین قبلہ اب چینج کر کے عطا کر دیا ہے, اور بیت المقدس کی طرف جو حکم تھا وہ بھی اللہ کا حکم ہی تھا. بہرحال بیت اللہ کی فضیلت بیت المقدس سے زیادہ ہے. اب اللہ تعالیٰ نے جو قبلہ چینج کر دیا ہے, تو جب اللہ نے تمہیں اب بہترین قبلہ دے دیا ہے, اور میں ذکر کر چکا ہوں اور ابھی آگے آئے گا بھی کہ بیت اللہ کی طرف رخ کرنا مسلمانوں کا, یہ بات بنی اسرائیل کی کتابوں میں موجود تھی. بنی اسرائیل کی کتابوں میں لکھا ہوا تھا مسلمانوں کا قبلہ بیت اللہ ہوگا. اب گویا کہ اللہ تعالیٰ احسان جتلا رہے ہیں. ایک طرف تو یہود اور منافقین کا اللہ ذکر فرما رہے ہیں کہ کتنے بے وقوف لوگ ہیں, کس بات پر اعتراض کر رہے ہیں مسلمانوں پر کہ جی مسلمان اپنے قبلہ چھوڑ دیا, انہوں نے وہ قبلے سے کیوں پھر گئے ہیں. یہودیوں کو منافقین کو پتہ ہی نہیں کہ مسلمانوں کے نزدیک اصل اہمیت تو اللہ کی ہے, اللہ کے حکم کی ہیں. جہاں اللہ کا حکم ہوا مسلمان تو اس پر عمل کرنا سعادت سمجھتے ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں کہ اے مسلمانوں, جس طرح اللہ نے تمہیں بہترین قبلہ عطا کیا بیت اللہ, اسی طرح اب اللہ نے تمہیں بہترین امت بھی بنایا ہے. جس طرح اللہ رب العالمین نے تمہیں بہترین قبلہ عطا فرمایا ہے, اس طرح اللہ نے تمہیں بہترین امت بھی بنایا ہے. اللہ کے تم پر احسان تھوڑے نہیں ہیں, اللہ کے تم پر احسانات بہت زیادہ ہیں. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اصل میں جب کوئی اللہ رب العالمین کے احکامات کے مطابق عمل کرتا ہے اور اللہ رب العالمین کے حکم کو اہمیت دیتا ہے, اپنی ذاتی خواہشات ذاتی طور طریقوں کو پسے پوش ڈال دیتا ہے, تو پھر اللہ رب العالمین کے انعامات بہت زیادہ ہوتے ہیں. دیکھیے اللہ رب العالمین نے ہمیں جمعہ کا دن عطا کیا جو افضل ترین دن ہے. یہ نہیں اللہ نے پچھلی امتوں کو یہ دن عطا نہیں کیا تھا, اللہ نے دیا ان کو بھی, یہ تھا انہوں نے وہ لیا نہیں. اپنی خواہشات اپنی آراء اپنے طور طریقے وہ سامنے لے آئے.
तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बेहतरीन दिन अता किया, बेहतरीन दीन अता किया, किन की उन्होंने तो अपनी मर्जी से कर लिया। जब कोई अपनी मर्जी इख्तियार कर ले तो अल्लाह की बात ना माने तो अल्लाह कैसे राजी होंगे, अल्लाह कैसे राजी होंगे। अब किबले को भी उन्होंने चेंज कर दिया हुआ है, तो अल्लाह ने मुसलमानों को किबला दिया बैतुल मक़दिस। बैतुल मक़दिस की अहमियत है, देखिए मक़दिस था, रहा बैतुल मक़दिस। जब मुसलमान मदीना मुनव्वरा आए हैं तो 16-17 माह उन्होंने बैतुल मक़दिस की तरफ मुंह किया है। वल्लाहु आलम, मुझे इसका जो है वो बेज़ब तो पता नहीं है। वैसे ये सुना हुआ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो काबा को दरमियान में कर लेते थे। तो अब मक्का मुकरमा में किबला कहाँ था वल्लाहु आलम, मुझे इसका इस वक्त ज़हन में नहीं है। तो ये बात वाज़े है अहादीस मुबारक से कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत फरमाई है मदीना मुनव्वरा में, तो शुरू के 16-17 महीने किबला बैतुल मक़दिस रहा है। तो बैतुल मक़दिस हमारा किबला अव्वल है और उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है हमारे दीन में भी और दीगर अदियान में भी। बैतुल मक़दिस की अहमियत है आदम के ज़माने से अलैहिस्सलाम, जिस तरह बैतुल्लाह की अहमियत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से है, बैतुल्लाह की अहमियत और फजीलत सबसे ज़्यादा है। बैतुल मक़दिस की अहमियत बाद में है। तो बैतुल मक़दिस की पिछले अम्बिया के यहाँ और पिछली कौमों के यहाँ भी अहमियत रही, मुसलमानों के यहाँ भी अहमियत रही, और मुसलमानों के यहाँ तो अहमियत ज़्यादा इसलिए हो गई कि बकायदा अल्लाह के हुक्म से बैतुल मक़दिस को किबला मुकर्रर किया गया और बैतुल मक़दिस की तरह मुसलमान के बतौर किबला नमाज पढ़ते रहे, और ये अपनी मर्जी से नहीं, ये अल्लाह के हुक्म से। जैसा कि आपने फरमाया था पहले कि जब इब्राहिम अलैहि सलाम ने तामीर नौ की खाने काबा की, तो उसके 40 साल के बाद ये जब बैतुल मुकद्दस बताते हैं, यानी मैंने ये जिक्र किया था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तामीर नौ के बाद 40 साल बाद बैतुल मक़दस ने किबला बना। बैतुल मक़दस जब बैतुल्लाह को जब बनाया गया पहली मरतबा हज़रत आदम के ज़माने में, तो उसके 40 साल के बाद बैतुल मक़दस को बनाया गया। तो इस टाइम तो खाने काबा ही मतलब जो था खाना काबा तब से ही है और तब से इसकी अहमियत है, और यही गालिब गुमान है कि यही हमेशा किबला रहा है, हमेशा आदम से लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में बकायदा अल्लाह के हुक्म से किबला बैतुल मक़दिस हुआ है कुछ देर के लिए। तो ये यहूदियों ईसाइयों ने तो जो बैतुल मक़दिस किबला बनाया है अपनी मर्जी से बनाया है। जी जी नमाज जो उस वक्त में जो उनके तरीका रहा था वो तो बैतुल को किबला। जी यही गालिब गुमान यही है कि आदम इस्लाम के ज़माने से लेकर हमेशा किबला बैतुल्लाह ही रहा है। अल्लाहु आलम, ये बैतुल मक़दस कभी भी किबला नहीं रहा। यहूदियों ईसाइयों ने जो किबला बनाया बैतुल मक़दस को, ये भी अल्लाह के हुक्म से नहीं बनाया, अपनी मर्जी अपने इज्तिहाद से बनाया है। हाँ, मुसलमानों के लिए बाकायदा बैतुल मक़दस अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से मुसलमानों ने इसको मदीना मुनव्वरा में जब आए तो 16-17 महीने किबला जो है वो बैतुल मक़दिस था। तो ये बकायदा अल्लाह के हुक्म से था, अगरचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों की ज़्यादा ख्वाहिश ये थी कि वो अल्लाह के हुक्म पर मुतमईन थे और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक वो बैतुल मक़दिस की तरफ रुख करते थे, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश ये थी कि शायद आपको पता था वही के ज़रिए कि किबला चेंज हो जाना है, तो आप मुंतज़िर थे और आप बार बार चेहरा मुबारक आसमान की तरफ उठाते थे कि कब किबला चेंज होगा, जिसका जिक्र आगे आ रहा है। जी जी कौन सा बैतुल्ला
नहीं नहीं ये नमाज नहीं नहीं ये नमाज के दौरान नहीं हुआ। ये जो पहली नमाज पढ़ी गई है बैतुल्लाह की तरफ, बैतुल मुख्तसिब किबला था, उसके बाद जब बैतुल्लाह की तरफ नमाज पहली पढ़ी गई है, असर की नमाज पढ़ी गई है, जोर असर के दरमियान जो है वो किबला चेंज हुआ है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसमें जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सहाबा किराम को बताया। तो जोहर की नमाज बैतुल मुक़द्दस की तरफ पढ़ी गई है, असर की नमाज बैतुल्लाह की तरफ पढ़ी गई है मस्जिद नबवी में, लेकिन किबलतैन एक मस्जिद है वहाँ लोगों को इतला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जो नुमाइंदा गया इतला देने के लिए, वो इतला उनको नमाज के दौरान मिली। तो वो उसमें वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी इख्तिदा में सहाबा किराम नमाज नहीं पढ़ रहे थे, आप पर तो किबला की तब्दीली के हुक्म नमाजों के दरमियान उतरा है, नमाजों के दौरान नहीं उतरा। तो लेकिन मस्जिद क़िबलतैन को मस्जिद क़िबलतैन इसलिए कहा जाता है कि उसमें दौराने नमाज किबला चेंज किया गया है, वो लोगों को इतला दौराने नमाज मिली है। एक शख्स ने आकर लोगों को बताया था कि किबला चेंज हुआ है, तो नबी सल्लम के दौर नबी सल्लम की मौजूदगी में तो ये मुमकिन नहीं है ना कि नबी सल्लम नमाज पढ़ा रहे हो और एक शख्स आके बताया कि जी किबला चेंज हो गया। तो नबी सल्लम पर तो ये किबला वही के जरिए चेंज किया गया, और ये कहा जाता है कि पहली नमाज जो पढ़ी गई तो वो असर की नमाज है। जी जी असर की नमाज जो है वो बैतुल्लाह की तरफ रुख करके पढ़ी गई। मेरा सवाल ये था कि जोर की नमाज जो पढ़ा रहे थे जी आपको पहले फ्रंट जब आप कितना चेंज हो गया फ्रंट पे चले गए। नहीं, नमाज के दौरान तो हो ही ये नमाज के अंदर मुकाबले पड़ी या सब के अंदर मुकाबले पड़े वो जो मस्जिद क़िबलतैन में वो जो इमाम साहब हैं वो इमाम जो हैं वो सबसे पीछे आ गए और बाकी लोग अपनी ही जगह पर फिर गए। नबी सल्लम पर नमाज के दौरान क़िबला नहीं चेंज हुआ। बैतुल्लाह और बैतुल मुक़द्दस के बारे में आपको बता रहा था, तो हदीसे मुबारक में देख रहा था, तो ये हदीसे मुबारक सही बुखारी की है। सैयदना अबू जर रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, काल कुल्तु या रसूल अल्लाह, कि मैंने कहा ऐ अल्लाह के रसूल, अय्यु मस्जिदिन वुदिया फिल अर्ज अव्वल, सबसे पहले जमीन में कौन सी मस्जिद बनाई गई, सबसे पहले मस्जिद जो जमीन में बनी है वो कौन सी है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मस्जिद अल हराम, ये सही बुखारी की रवायत है 3366, मस्जिद हराम ये पहली मस्जिद जो जमीन में बनी है। काला रावी कहते हैं कुल, तो मैंने कहा सुम्मा अय्यु, फिर कौन सी मस्जिद है, तो आपने फरमाया मस्जिद अल अक्सा, मस्जिद अक्सा। कुल तो मैंने अर्ज किया कम काना बैनहुमा, इनके दरमियान कितना फासला है। काल आपने फरमाया 40 सनतन, 40 साल। तो ये यानी गोया कि बैतुल मक़द्दस जो मस्जिद तामीर की गई है ये हज़रत आदम के ज़माने में ही है, और ये दूसरी मस्जिद है जो जो बनी है। तो बैतुल मक़द्दस की फजीलत शुरू से है, लेकिन बतौर किबला इसकी फजीलत मुसलमानों के यहाँ, इसकी फजीलत आम उम्मतों में जो बैतुल मक़द्दस की फजीलत है बाकी उम्मतों में भी है, उससे भी ज्यादा मुसलमानों में, कि मुसलमानों का तो ये किबला अव्वल भी है। और ये कोई मुसलमानों का, मैं फिर वजाहत कर रहा हूँ कि ये कोई मुसलमानों ने अपने इज्तिहाद से इसे किबला मुकर्रर नहीं किया, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने राय से ये अल्लाह के हुक्म से, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी तरफ रुख करके नमाज पढ़ते थे, अगरचे आपका दिल करता था कि जल्दी किबला बैतुल्लाह की तरफ हो जाए। जी क्या सबसे पहला घर ही दुनिया, सबसे पहली मस्जिद ही जो है वो बैतुल्लाह है, तो आदम के जमाने में है ना पहली मस्जिद जो दुनिया में बनी। अब असल में तफसीलात में हम कैसे जा सकते हैं, यानी महसूस यही होता है कि पहले मस्जिद बनी हजरत आदम के जमाने में, तो अब हम ये कहें कि नहीं वो मस्जिद नहीं थी वहां कोई, अब कोई जगह मुकर्रर की गई। हदीस वाज़े है सबसे पहली मस्जिद जो बनी वो बैतुल्ला है। हजरत बुजुर्ग का सवाल है कि अय्यु मस्जिदिन वुज़िया फिल अर्ज़ अव्वल, पहली मस्जिद जो जमीन में बनी वो कौन सी है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल मस्जिद अल हराम। जी जी ये जो बैतुल्लाह की बुनियादें हैं ये उसी वक्त से आइडेंटिफाई की गई है कि ये वाली बुनियादें हैं।
नहीं, मैंने जो जिक्र किया था ना बुनियादों का, वो मैंने जिक्र किया था हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हवाले से। तो यानी अब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो खाना काबा की तामीरें नौ की है, तो वो पहली बुनियादों पर जो असल बुनियादें हैं बैतुल्ला की, उन्हीं पर बैतुल्ला की तामीर नौ हज़रत इब्राहिम ने की है। और वो हज़रत इब्राहिम को जो बैतुल्ला की बुनियादों के बारे में बताया गया, तब बैतुल्ला गिर चुका था और उसके आसार भी मिट चुके थे। तो ये भी नहीं पता था उसकी बुनियादें कहाँ हैं, जिन पर पहली दफ़ा जब बैतुल्ला बना था आदम के ज़माने में, जो पहली मस्जिद बनी, बैतुल्ला पहली मस्जिद है, सबसे पहले जो अल्लाह की इबादत के लिए जगह बनाई गई वो बैतुल्ला है। तो जिन बुनियादों पर हज़रत आदम के दौर में सबसे पहले बैतुल्ला बना, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन्हीं बुनियादों पर बैतुल्ला की तामीर नौ की है। ऐसी कोई रवायत नहीं है कि वो पहली दफा बैतुल्लाह इस्लाम में बनाया गया, कैसे बनाया गया, इस बारे में कोई तफसील नहीं इसमें पहली इख्तलाफ दफा करते क्या हैं। नहीं पहली दफा पहली दफा में हकीम नहीं जी, मैं जिक्र की कर रहा था कि कुछ कहने लगा था, बाहर निकल गई जहन से। कुछ लोगों के ख्याल में हाँ, हज़रत आदम के ज़माने में आप कह रहे थे कि अब कैसे बनी बैतुल्ला। हाँ इसमें ये इख्तलाफ है उलमा का कि हज़रत आदम ने बनाई कि फरिश्तों ने बनाई। तो कोई सराहत अगर होती तो शायद इख्तलाफ भी ना होता, तो मेरे ख्याल में शायद सराहत नहीं है इस बारे में। उलमा में इख्तलाफ है, बाज़ उलमा कहते हैं कि बैतुल्ला की तामीर फरिश्तों ने की है, जो असल तामीर है सबसे पहली। बाज़ कहते हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने की। ये बात तो तय है ना, आदम के दौर में ये काम हुआ है, क्योंकि ये जब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कुरान में भी है, इन अव्वल बैती वुज़िअ लिन्नासि लल्लज़ी बिबक्कता, पहला घर जो लोगों के लिए बनाया गया है वो है जो मक्का शहर में है। तो पहले घर से मुराद है इबादत के लिए जो घर है, क्योंकि यहाँ है अय्यु मस्जिदिन वुज़िअ फिल अर्ज़, पहली मस्जिद जो जमीन में बनी वो कौन सी है, आपने फरमाया मस्जिदुल हराम। तो ये समझना कि नहीं ये अब मस्जिद पहली मस्जिद है बैतुल्ला, और पहली मस्जिद जो है वो तो हज़रत आदम के बाद भी बन सकती है, नहीं। मैं जिक्र कर चुका हूँ, तमाम अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम का दीन दीन इस्लाम है, और जो बुनियादी तालीमात है दीन इस्लाम की, वो तमाम अम्बिया के दीन में है। नमाज हज़रत आदम से लेकर है, तो हज़रत आदम के ज़माने में जो है ये पहली मस्जिद जो बनी है वो बैतुल्ला है। तो हज़रत आदम ने खुद बनाई कि फरिश्तों ने बनाई, ये इख्तलाफ है उलमा में, बनी हज़रत आदम के ज़माने में है। इसी तरह मस्जिद अक्सा के बारे में सराहत नहीं है कि वो कितनी है, वल्लाहु आलम। तीसरे नंबर पर मंदिर भी आती है, उसके बारे में कहते हैं फरिश्तों में इसके बारे में मस्जिद अक्सा के बारे में जो मुझे पता नहीं है, मस्जिद अक्सा के बारे में कि तीन फरिश्तों नंबर ने, पर मंदिर बैतुल्ला के बारे में उलमा में खिलाफ मौजूद है। तो मस्जिद अक्सा वल्लाहु आलम कैसे बनी है। तो मस्जिद नबी तो नबी सलम के ज़माने में बनी है, जो सबसे आखिरी ज़माना है। तो मस्जिद नबी तो बहुत बाद में बनी है। यानी हम इसको तीसरे वो मस्जिद विजिट के वाले से है नहीं, विजिट गाड़ी से तो मस्जिद नबी की फजीलत बैतुल मक़दिस से ज्यादा है, बैतुल मस्जिद नबी की अहमियत बैतुल मक़दिस से भी ज्यादा है, क्योंकि उसमें नमाज पढ़ने की फजीलत बैतुल मक़दिस से ज्यादा है। मैंने सुना तो 1 लाख है बैतुल हराम, 1 लाख है और मस्जिद नबी में 1,000 जी, 1,000 है, और बैतुल मक़दिस में या 500 है या 250 है, और शायद सही रिवायत में 250 है 1 लाख खत्म बैतुल मक़दिस में। नहीं, सॉरी, बैतुल जी, बैतुल्ला में इतना ही है, बैतुल्ला 1 लाख में, 1 लाख है वो। हाँ, उसमें तो 250 आप उसमें कम। मैं जिक्र कर रहा था कि बैतुल मक़दिस की फजीलत बहुत ज़्यादा है, तमाम अदियान में रही है, और हमारे दिन में तो तमाम अदियान तमाम कौमों से भी ज़्यादा है, क्योंकि हमारा किबला भी है। लेकिन फजीलत में मस्जिद नबवी इससे अफजल है, वो दरमियान में, अगर जो मस्जिद नबी आखिरी ज़माने में बनी है, बैतुल मक़दिस और बैतुल्ला शुरू दोनों हज़रत आदम के ज़माने के हैं। बैतुल्ला के बाद मस्जिद नबी है जी, वो उसमें जो है वो फजीलत ज्यादा है नमाज पढ़ने की मस्जिद नबवी में। मुकाम के लिहाज से तो बैतुल बैतुल मक़दिस की फजीलत बहुत ज्यादा है, और वो इस माने में भी उसकी फजीलत है, हमारा किबला है, पहला किबला है, मस्जिद नबी हमारा पहला किबला नहीं है। लेकिन बहरहाल मस्जिद नबी में नमाज पढ़ने की फजीलत ज्यादा है। 3 मस्जिदों की ज्यारत की जा सकती है। हाँ जी, सिर्फ 3 मस्जिदों की ज्यारत की इजाज़त है, इबादत की नीयत से, नेकी की नीयत से इंसान ज्यारत करने जाए तो 3 मस्जिदों की इजाज़त है, बैतुल्ला मस्जिद नबी और मस्जिद अक्सा।
तो हदीस मुबारक में आता है कि जी दुनिया की ईसा जी जी के कौन जी जी हजरत ईसा के बाद ही हैं ईसाई। वो अपने आप को हजरत ईसा की तरफ मंसूब करते हैं लेकिन वो सही नहीं है, वो तो ईसा की तालीमात पर नहीं चल रहे, वो तो बाद में खुद उन्होंने इजाफा कर लिए। अच्छा, ये हदीस मुबारक है कि हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रावी हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलातुन फी मस्जिद हाजा, मेरी इस मस्जिद में नमाज अफजल मिन अल्फ सलातिन फी मा सिवा, वो बाकी मस्जिदों से 1000 गुना ज्यादा फजीलत रखती है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में, इल्ला मस्जिद अल हराम, सवाए मस्जिद हराम के। वो सलातुन फी जाक, और उसमें नमाज पढ़ना यानी मस्जिद हराम में अफजल मिन 100 सलातिन फी हाजा, वो इस मस्जिद में नमाज पढ़ने से 100 गुना ज्यादा फजीलत रखती है। यानी मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ने की फजीलत बाकी मसाजिद के मुकाबले में 1000 गुना ज्यादा है, और बैतुल्लाह में नमाज पढ़ने की फजीलत तो आपने फरमाया मेरी मस्जिद से भी 100 गुना ज्यादा है। वो है कि यानी 100,000 तो 1,00,000, तो बैतुल्लाह में नमाज पढ़ने की फजीलत 1,00,000 नमाज नमाजों के बराबर, और मस्जिद नबी में 1,000। और बैतुल मक़दिस के बारे में मुख्तलिफ रिवायात हैं, लेकिन शायद जो रिवायत सही है ज्यादा उसमें 250 नमाजों का जिक्र है, 250 के बराबर है, 250 वाले ज्यादा जो राजे है वो अल्लाह आलम। ये जी जी जिसमें जी आधे किलोमीटर पर भी मस्जिद है जी, तो वो भी बैतुल्लाह में शामिल है या फिर सिर्फ बैतुल्लाह वाली जगह ही बैतुल्लाह में शामिल है? नहीं, अगर तो सफ जुड़ी रहे तब तो फिर तो बिल इत्तिफाक वो सारा बैतुल्लाह है, लेकिन क्या बैतुल्लाह के अलावा जो हरम मक्का है उसकी भी यही फजीलत है? तो बाज़ उलमा की शेख बिन बाज़ वगैरह की राय ये है कि पूरे हरम मक्का की ये फजीलत है, वल्लाहु आलम। जी इससे अलग, इसका अलग से मतलब है कि जो भी इलाका है मक्का सारे वो सारा मस्जिद हराम ही कराए। जी जी ये बाज़ उलमा की राय है, वल्लाहु आलम। बहरहाल अगर एक बंदा जाए पाकिस्तान से जाए तो उसे बहरहाल बैतुल्लाह में नमाज पढ़नी चाहिए। लेकिन बैतुल्लाह की जो दरवाजों के अंदर जो वही आज तो बैतुल्लाह वही है जो आज मस्जिद हराम जितनी बड़ी है वो बैतुल्लाह है, मस्जिद हराम के जो सहन हैं बाहर के वो भी बैतुल्लाह में शुमार हो सकते हैं, हो सकते हैं अगर सफ़े वहाँ तक आ रही हो। अगर सफ़े वहाँ तक नहीं आ रही तो एक बंदा बस बैग खड़ा नमाज पढ़ के चला जाए, तो बहरहाल बेहतर ये है कि इंसान मस्जिद के अंदर आके और जितना खाना काबा से करीब होके पड़े उतना बेहतर है। जिस तरह अल्लाह ताला ने हमें बैतुल्लाह जैसा बेहतरीन किबला अता फरमाया, हमें जुमा जैसा बेहतरीन दिन अता फरमाया, हमें कुरान जैसी बेहतरीन किताब अता फरमाई, हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा बेहतरीन नबी रसूल अता फरमाया, अल्लाह ताला ने इस उम्मत पर वो मुश्किलात और वो तंगियां, वो हरज जो पिछली उम्मतों पर थे अल्लाह ने इस उम्मत से हटा दिए। रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अला अल्लज़ीन मिन क़ब्लिना, ऐ अल्लाह हम पे वो बोझ न डाल जो तूने पिछली उम्मतों पर डाले। पिछली उम्मतों पर अल्लाह ने कुछ बोझ डाले थे उनके अपने आमाल, उनके अपने गुनाहों की वजह से, अल्लाह ने वो बोझ भी हमसे हटा दिए। हम ये दुआ करते हैं और अल्लाह ने ये दुआ कबूल फरमा ली हुई है, हदीस मुबारक में आता है अल्लाह ने फरमाया कद फअलतु, मैंने ये दुआ कबूल। हाँ वो कपड़ा वगैरह वो कैंची से काट लेते थे, तो हमारे यहाँ बहुत आसानियाँ हैं, तो अल्लाह ने हमें बेहतरीन दीन अता फरमाया, अल्लाह ने हमें हम पर दीन मुकम्मल किया है। तो जिस तरह अल्लाह ने हम पर ये बहुत सारी नेमतें दूसरी की हैं उस तरह अल्लाह ने हमें बेहतरीन उम्मत बनाया, सबसे अफजल उम्मत बनाया। तो ये उम्मतन वसतन की पहली तफसीर ये है कि वसत से मुराद सबसे अफजल उम्मत, क्योंकि अरबी जबान में वसत अफजल को भी कहते हैं। वसत का लफ्जी मतलब तो दरमियानी, तो
दरमियानी उम्मत, और जो चीज़ दरमियानी होती है वो अफजल होती है, बेहतरीन चीज़ वो होती है जो दरमियानी हो, तो यानी बेहतरीन उम्मत। और अरबी ज़बान में वसत सबसे अफजल के माने में भी आता है, सिर्फ ये दरमियानी के माने में नहीं आता, ये सबसे वैसे तो दरमियानी चीज़ भी सबसे बेहतर होती है। इस्लाम में मियान रवी का हुक्म है और मियान रवी सबसे अफजल चीज़ है। अल्लाह ने इन्फाक तक में अल्लाह ताला ने मियान रवी का हुक्म दिया है कि इंसान ज़्यादा खर्च ना करे, इंसान बिल्कुल बखीली भी ना करे, तो दरमियानी चीज़ वैसे बेहतर होती है। तो इस माने में भी अगर हम वसत को दरमियाना मुराद लेकर, दरमियानी चीज़ भी अफजल होती है, हम इस माने में भी वसत से अफजल मुराद ले सकते हैं। और वैसे वसत का अरबी ज़बान में एक माना सबसे अफजल भी होता है। तो हमने तुम्हें इसी तरह हमने तुम्हें बेहतरीन उम्मत बनाया, यानी जिस तरह हमने तुम्हें बेहतरीन किबला अता किया, इस तरह हमने तुम्हें बेहतरीन उम्मत बनाया, सबसे अफजल उम्मत बनाया। जी इसकी बहुत सारी मिसालें हैं, इसकी बहुत सारी मिसालें हैं कि मियान रवि सबसे पसंदीदा चीज़ है। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि अगर हम इसको दरमियाने के माना में लें तो दरमियानी चीज़ अफजल होती है। इस माने में भी हम इसको अफजल ले सकते हैं, दरमियाने के माने में भी। वैसे वसत का एक माना सबसे अफजल, यानी अरबी जबान में वसत अफजल को भी कहते हैं, और उसकी मिसालें अभी उसकी भी बहुत सारी मिसालें हैं अहादीस मुबारक से। मिसाल के तौर पर हदीस मुबारक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल जन्नतु मियतु दरजा, जन्नत के 100 दर्जे हैं। इब्ने माजा की हदीस है, कुल्लु दरजतिन मिनहा मा बैन समाई वल अर्ज, हर दर्जा वो जमीन व आसमान के बराबर है, एक दर्जा। व इन अलाहा अल फिरदौस, सबसे ऊपर का दर्जा जो है वो जन्नतुल फिरदौस है, जो 100वां दर्जा है, सबसे ऊपर का दर्जा सबसे अफजल है, और वो जन्नतुल फिरदौस है। व इन औसतहा अल फिरदौस, और जो सबसे अफजल दर्जा है वो फिरदौस है। असल में जिस दर्जे का जिक्र पीछे हुआ उसी का जिक्र आगे हुआ है, सबसे आला फिरदौस है, और औसतहा से मुराद भी सबसे आला है, इसी की वजाहत है ये। व इन औसतहा अल फिरदौस, जो सबसे तो यहाँ औसत अफजल के माना में है, मैं जिक्र कर रहा हूँ वसत का माना, औसत का माना अफजल भी होता है। सबसे अफजल जो दर्जा है वो फिरदौस है, इससे मुराद ये नहीं कि दरमियाना जो दर्जा है 50वां, नहीं, इससे मुराद 100वां दर्जा है। इसमें पिछला जुमला है, इन्ना आलाहा अल फिरदौस व इन्ना औसतहा अल फिरदौस, उसी की आप समझिए वजाहत है, उसी का तकरार है कि सबसे अफजल दर्जा फिरदौस है। व इन्नल अर्शा अला अल फिरदौस, फिरदौस के अफजल होने की और 100वें दर्जे के सबसे अफजल होने की एक वजह यह भी है कि फिरदौस जो दर्जा है उसकी छत अल्लाह का अर्श है। मिनहा तफज्जरु अनहारुल जन्ना, उसी से जन्नत की नहरें जारी होती हैं। जब तुम अल्लाह से मांगो तो अल्लाह से फिरदौस मांगा करो, जो सबसे आला दर्जा है और सबसे अफजल दर्जा है। तो औसत अफजल के माना में है। इसी तरह हदीस मुबारक में आता है कि अल वालिदु औसतु अबवाबिल जन्ना, तिर्मिज़ी वगैरह की हदीस है, सही हदीस है कि वालिद जन्नत का सबसे बेहतरीन दरवाजा है। ये औसत यहाँ अफजल के माना में, ये नीचे शरह है निहाया फी गरीब अल हदीस, इमाम इब्ने असीर वो फरमाते हैं औसत अबवाब अल जन्ना ऐ खैरुहा, यानी औसत का मतलब खैर, सबसे अफजल, क्योंकि अरब लोग कहते हैं हुआ मिन औसत कौमी ही, कि वो अपने कौम का औसत है, यानी मिन ऐ खियारिहिम, यानी अपने कौम का सबसे अफजल है। तो वसत जो है ये अफजल के माने में आते हैं। तो पहली तफसीर वसत की अफजल, अल्लाह ने तुम्हें सबसे अफजल उम्मत बनाया, क्यों, लितकूनू शुहदा अला नास, ताकि तुम लोगों पर गवाह बन जाओ, लोगों से मुराद पिछली उम्मतें, ताकि तुम पिछली उम्मतों पर गवाह बन जाओ। व यकून अर रसूल अलैकुम शहीदा, और रसूल तुम पर गवाह बन जाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पर गवाह बन जाए। हर नबी अपनी कौम पर गवाह होता है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत मुहम्मदिया अला साहिबे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गवाह होंगे, और ये उम्मत पिछली उम्मतों पर गवाह है। वयौम नबअसु मिन कुल्ली उम्मतिन शहीदन अलैहिम मिन अनफुसिहिम, वयौम नबअसु फी कुल्ली उम्मतिन शहीदन अलैहिम मिन अनफुसिहिम। अल्लाह फरमाते हैं क़यामत के दिन हम हर उम्मत में एक गवाह उठाएंगे। वो कौन होगा वो गवाह? वो हर उम्मत का नबी होगा।
इस उम्मत का नबी इस उम्मत पर गवाह है, लेकिन ये उम्मत बहसियत मजमूई पिछली उम्मतों पर भी गवाह है, ये भी इस उम्मत की फजीलत की एक वजह है। और हदीस मुबारक में इसकी वजाहत इस तरह भी आती है कि अल्लाह ताला पूछेंगे कौमों से, नबियों से पूछेंगे आपने अपना पैगाम पहुंचाया, नबी कहेंगे हमने अपना पैगाम पहुंचाया। हजरत नूह से पूछा जाएगा, हजरत नूह कहेंगे मैंने अपना पैगाम पहुंचाया। तो अल्लाह ताला कौम से पूछेंगे फिर तुमने जवाब क्यों नहीं दिया, कौम वाले कहेंगे हमें तो पैगाम पहुंचाया ही नहीं। तो हजरत नूह कहेंगे कि मैंने तो पैगाम पहुंचाया है, तो अल्लाह फरमाएंगे कि फिर गवाह कौन है, तो फिर उम्मत मुहम्मदिया जो है वो गवाही देगी। तो अल्लाह ताला पूछेंगे कि तुम्हें कैसे पता है, तो वो कहेंगे कि हमने कुरान में पढ़ा था, हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था। तो ये उम्मत एक अफजल उम्मत है क्योंकि ये लोगों पर गवाह है, और रसूल तुम पर गवाह है यानी उम्मत पर गवाह है, और ये बहुत बड़ी फजीलत है। जिस तरह उम्मत मुहम्मदिया पिछली उम्मतों पर गवाह है और ये इस उम्मत की फजीलत की एक वजह है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो इस अफजल तरीन उम्मत पर गवाह हैं, तो ये आपकी बहुत बड़ी फजीलत है। इसीलिए जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इब्न मसूद से फरमाया कि आप मुझ पर सूरह निसा पढ़ें, हज़रत इब्न मसूद ने आप पर सूरह निसा पढ़ी, तो जब हज़रत इब्न मसूद फ़कैफ़ इज़ा जिना मिन कुल्ली उम्मतिन बिशहीदिन व जिना बिका अला हाउला शहीदा, के कैसे होगा जब हम हर उम्मत में से एक गवाह उठाएंगे, व जिना बिका अला हाउला शहीदा, और हम आपको इन लोगों पर गवाह बनाएंगे यानी उम्मत मुहम्मदिया पर। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चुप करो, बस कर दो, हसबुक। तो हज़रत इब्न मसूद ने नज़रें उठाई, तो कुरान पढ़ते हुए नज़रें झुकाई हुई थी, नज़रें उठाई तो नबी सल्लम के आंसू बह रहे थे और आपके चेहरा मुबारक जो है दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर थी। तो आपने फरमाया बस कर दो। तो ये फजीलत है इस उम्मत की और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अल्लाह ने जो मकाम अता किए हैं, तो ये बेहतरीन उम्मत है। दूसरा माना वसत का, आदिल। वसत का मतलब आदिल उम्मत, यानी ऐसी उम्मत के जो आदिल है और इंसाफ करने वाली है, अदल करने वाली है और इंसाफ करने वाली है, और वो उसकी गवाही काबिल कबूल है, वो आदिल है। हम कहते हैं फलां रावी आदिल है, जाबित है, तो आदिल इंसाफ करने वाली उम्मत और नेक उम्मत बहसियत मजमूई बाकी उम्मतों के मुकाबले में, तो इस उम्मत की गवाही काबिले कबूल है। इस आयत करीमा से उलमा ने इस्तदलाल किया, अगर हम वसत का माना आदिल लें तो अल्लाह, तो उलमा कहते हैं अल्लाह ताला ने इस उम्मत को बहसियत मजमूई आदिल उम्मत करार दिया, यानी आदिल। आपको पता जब गवाह गवाही दे तो गवाह का आदिल होना जरूरी है। वस्तशहिदु शहीदैनि मिन रिजालिकुम, दो गवाह मुकर्रर करो और अल्लाह ताला ने उनकी शर्त लगाई है कि वो आदिल होने चाहिए। वा अशहदु ज़वै अदलिन मिनकुम, सूरह तलाक में दो अदल वाले गवाह मुकर्रर करो। तो इस उम्मत को अल्लाह ने, अगर वसत का माना आदिल हो तो आदिल उम्मत बनाया, और इस उम्मत के जो सबसे पहले लोग हैं सहाबा, वो सबसे ज़्यादा आदिल हैं। फिर इस आयत करीमा से अगर वसत का माना आदिल लें तो उलमा ने इस्तदलाल किया कि सारे सहाबा उदूल हैं, अस्सहाबतु कुल्लुहुम उदूल। वो कहते हैं सहाबा किराम की हर गवाही काबिल कबूल है, सहाबा किराम जो है वो झूठ नहीं बोल सकते। तो सहाबा किराम के बारे में तहकीक नहीं की जाएगी कि वो आदिल हैं कि नहीं, जाबित हैं कि नहीं, बाकी सब रावियों के बारे में तहकीक होती है। तीसरी तफसीर वसत की जो की गई है वो की गई है दरमियानी उम्मत, यानी हर मामले में मियाना रवि इख्तियार करने वाली, ना उनमें इफरात ना उनमें तफरीत है। वो ख़त्म हो गया, इसी पर बस करते हैं, बाकी इंशाल्लाह आइंदा। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन।